दोस्तों ये एक फीमेल मंकी है जो कि अपने बच्चों के साथ इस गार्डन में आई थी। इसके बच्चे उछल कूद करते हुए इधर उधर चले गए हैं। उन्हीं के इंतज़ार में ये एक थक कर एक सीट पर आके बैठ जाती है। ये कभी इधर देखती है कभी उधर देखती है, बट अभी इसके बच्चे इसके पास नहीं हैं। उसी के इंतज़ार में ये यहाँ एक सीट पर गार्डन के अंदर बैठी हुई है। तो देखिए इसके बच्चे कब तक आते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। सब्सक्राइब करना ना भूलें।